Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आपको नया ब्यूटी टिप्स में एक बार फिर से वेलकम कहती हूँ। आज फिर बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमेडी लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज की रेमेडी हमारी हेयर रेमेडी है। जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे बेजान हैं उनके लिए है, और ना सिर्फ ये रूखे सूखे बेजान और रफ़ हेयर डैमेज हेयर को रिपेयर करेगा। ये हेयर पैक जो मैं आज बनाने जा रही हूँ ये आपकी बल्कि न्यू बालों को भी उगने में हेल्प करेगा। ये रेमेडी मेरी दादी अम्मा हमारे लिए बनाया करती थी, तो तब से हम इसको यूज़, और उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। ये सिर्फ लड़कियां ही नहीं बल्कि लड़के भी यूज़ कर सकते हैं जिनके रफ़ हेयर हो। इन पे आपको आ रही होंगी सब चीज़ें, आप नोट कर लीजिए। एक अदद हमें अंडा चाहिए, और हमें चाहिए 2 बड़े चम्मच 2 बड़े टेबल स्पून जो है हमें सरसों का तेल चाहिए, सबके घर में होता है। और हमें चाहिए यहाँ पे विटामिन ई के कैप्सूल। मेरे पास ये विटामिन ई के कैप्सूल हैं, ये मिलते हैं कॉस्मेटिक शॉप से। 10 रुपये का एक मिलता है तकरीबन। मेरे पास तो पूरा डिब्बी है। ये जो है ये हेयर के लिए होते हैं सिर्फ। और जो दूसरे विटामिन ई के कैप्सूल जो एक साशे में आते हैं वो जो हैं वो स्किन पे भी यूज़ हो सकते हैं, वो हेयर पे भी यूज़ हो सकते हैं। आप चाहें तो ये डाल लें वरना वो डाल लें, और ये ऑप्शनल है, ना भी डालें तब भी आपके डैमेज हेयर रिपेयर हो जाएंगे। लेकिन अगर आप इसको डालेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर है, तो यह ऑप्शनल है। तो इसके अलावा जो हमें चाहिए वो है रोगने अरहन यानी कि कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल को तो आप सभी जानते हैं, ये हम इसमें डालेंगे। तो बाकी चीज़ें जो हैं इसमें से आप कुछ भी स्किप नहीं कर सकते। सो लेट्स बिगिन, हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमें जो मेरे पास 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल था, इसमें मैं शामिल कर लूँगी ये एक अदद अंडा तोड़कर। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। पहले दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूँगी रोगने अरहन यानी कि कैस्टर ऑयल के छोटे चम्मच 2 टीस्पून। और लास्ट में मैं इसमें शामिल करूँगी यहाँ पे विटामिन ई के 2 कैप्सूल। आप चाहें तो कोई से भी विटामिन ई के कैप्सूल शामिल कर सकते हैं, और चाहे तो ये ऑप्शनल है, इसको स्किप भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये सब शामिल करके अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इस हेयर पैक को लगाना कैसे है वो आप अच्छी तरह से सुन लीजिए। इसको लगाना ऐसे है कि आपने इसको हेयर रूट से लेकर हेयर टिप तक पूरा मास्क की तरह लगाने के बाद इसको एक प्लास्टिक शॉपर से अपने हेयर को पूरा पैक कर लेना है। और आधे घंटे के लिए या 1 घंटे के लिए एज़ यू लाइक, जितना आप टाइम दे सकते हैं अच्छा है। तो आप इसको लगा रहने दें सर में, एंड देन किसी भी अच्छे शैम्पू से जो आप यूज़ करते हैं उसे वॉश कर लें, और कंडीशनर करें अपने हेयर को। अगर आप बेटर रिज़ल्ट चाहते हैं तो शैम्पू के बाद कंडीशनर भी करें, तो बिल्कुल सिल्की बाल हो जाएंगे आपके। और अगर आप कंडीशनर नहीं करना चाहते तो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप कंडीशनर कर लें तो बेटर रिज़ल्ट दिखेंगे आपको बिल्कुल इसके। और ये 1 महीने के इस्तेमाल से आपके हेयर जो है डैमेज हेयर वो भी रिपेयर होंगे, 2 मुँहे बालों का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा, साथ ही साथ नए बाल उगने का भी प्रोसेस शुरू हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी बेनिफिट्स वाली वीडियो लेकर आऊँ। और मुझे अच्छा सपोर्ट कीजिए, बहुत ही मुश्किल से मैं ये वीडियोज़ लेकर आती हूँ आपके लिए। मुझे अच्छी सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आपको आगे से अच्छा रिस्पॉन्स दे सकूँ। आप भी मुझे अच्छा रिस्पॉन्स दीजिए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, और इस्तेमाल करके अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेमेडी पसंद आई होगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़।